यहाँ पे इतनी मस्त मस्त हवाएं चल रही है ना, लेकिन मैं आपको बोल नहीं सकता। सर्दियों में क्या जम जाता है हाँ, क्या? सर्दियों में जम जाता है ये। धीरे धीरे पानी जमते जमते बिल्कुल कम हो जाएगा, उसके बाद शिवलिंग सा बनता है ये। शिवलिंग का अच्छा। शेप देता है। अच्छा। हाँ, अभी गर्मियों में हो अभी रहा है। गर्मियों में तो अभी तो और जितनी गर्मी होगी उतना ज़्यादा पानी रहेगा। अच्छा, ग्लेशियर पिघल के आता है। हाँ, ग्लेशियर का पानी। और उधर वाटरफॉल जाने के लिए रास्ता ये जिप लाइन से। जिप लाइन हाँ। से ही है। अच्छा। पहले एक ब्रिज था, वो बह गया, पानी थोड़ा बढ़ गया था, उसमें बह गया। अच्छा। हाँ, उसके बाद फिर ये जिप लाइन से जाता है। Any other?